कारीगर आते हुए हमारे टीम के पूरे कारीगर आ गए। ये हमारी फैक्ट्री की लोकेशन है, हमारे दिए गए नंबर संपर्क करें। ये हमारी फैक्ट्री है, ये मिनी हॉट मिक्स प्लांट देने के लिए पार्टी आई हुई है। ये हमारी मशीन फरक्काबाद जा रही है, मिनी हॉट मिक्स प्लांट। एक मिनी हॉट मिक्स मशीन खड़ी हुई है हमारी। अभी ये मशीन हमारी आज जाने वाली है फरक्काबाद के लिए। ये महतो साहब हमारे मशीन लेने के लिए आए हुए हैं।